क्या तुम जानते हो, आवाज मुंह से नहीं गले से निकलती है। जब हम बोलते हैं हमारी वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट करती है और वही वाइब्रेशन से साउंड बनती है। ये आवाज सीधी ईयर तक नहीं जाती, ये हवा में लहरों की तरह ट्रैवल करती है। इसे बोलते हैं साउंड वेव्स। जब साउंड ईयर में जाती है तो कण उससे सिग्नल बना देता है और दिमाग उससे आवाज समझ लेता है। तो दोस्तों, आवाज वाइब्रेशन प्लस हवा प्लस ईयर प्लस दिमाग, साइंस है ना कमाल का। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करो।